हेलो गाइस एंड वेलकम बैक टू माय चैनल ऑफ यूट्यूब। तो आज काफ़ी समय बाद एक डिफरेंट टॉपिक के ऊपर ब्लॉग्स आ रहा है। इन दिनों जो कुछ भी ब्लॉग्स आ रहा था वो सारे के सारे एक ही टॉपिक के ऊपर था, जो था मेरी फ्यूचर कार 1958 प्लिमथ बेलवेडेयर, जो कि मैं और एक दो साल के अंदर खरीदने वाला हूँ। सो ये सब ब्लॉग्स बस उसी टॉपिक के ऊपर था। कोई भी डिफरेंट टॉपिक के ऊपर कोई ब्लॉग्स नहीं आ रहा था। कुछ कार रिव्यूज और ऐसे छोटे मोटे ब्लॉग्स तो आ रहा था, लेकिन जो मेन ब्लॉग्स था वो सारे के सारे मेरी प्लेमेट कार के ऊपर ही था। तो आज काफ़ी समय बाद एक डिफरेंट टॉपिक के ऊपर ब्लॉग आया है। सो आज का जो ये ब्लॉग है ये असल में मेरी एक बहुत ही पुरानी प्रोजेक्ट के ऊपर है। कोई पेपर मॉडल कार तो है नहीं, लेकिन एक स्केल मॉडल है जिसे मैंने काफ़ी समय पहले, लगभग एक साल हो गया है, रिस्टोर किया था। तो उससे पहले कि मैं आपको ये ब्लॉग शुरू कर दूँ, मैं आपको मेरी नई हॉट व्हील्स दिखा देता हूँ। सो ये जो आप कार देख रहे हैं, पहले तो मैं जब आपको सरप्राइज़ करके दिखाता था, लेकिन अब क्योंकि मेरे पास वैसे भी ये जो ब्लॉग है ये इन कार्स के ऊपर है नहीं। पहले इन कार के ऊपर तो एक ब्लॉग आने वाला था, लेकिन फिर मैंने सोचा कि अब इतने छोटे टॉपिक के ऊपर ब्लॉग्स बनाने का कोई मतलब नहीं होगा। पहले से ये कोई इतनी स्पेशल कार है नहीं, ये बस एक नॉर्मल हॉट व्हील्स है, तो इसीलिए इनके ऊपर ब्लॉग्स जाना ज़्यादा कोई कूल बात नहीं होगा। तो चलिए मैं आपको कार ही दिखा देता हूँ। सो ये जो कार है ये असल में 1969 की प्लेमेट बैरकूडा, यानी इसे लिखिए प्लेमेट बैरकूडा 1969। सो ये हॉट व्हील्स की एकदम नई सीरीज में से एक है। मैंने ये कार इसलिए खरीदा था क्योंकि ये फास्ट एंड फ्यूरियस डोमिनिक टोरेटो विन डीजल की जो डॉज चार्जर है काफ़ी बार उसकी जैसी दिखती है। वो तो एक डॉज चार्जर था और ये एक प्लेमेट बैरकूडा। लेकिन ये बार आप जानते हैं कि डॉज चार्जर और प्लेमेट बैरकूडा दोनों ही क्राइसलर कॉर्पोरेशन की कार है। दैट्स वाई ये थोड़ी बहुत आइडेंटिकल दिखती है। सामने ये हुड आप देख सकते हैं कितनी कूल कार है। तो ये वाली जो है ये है निसान फेयरलेडी जेट, जो कि असल में काफ़ी बहुत 350 जेट, आई एम सॉरी, वो क्या था, 240 जेट, काफ़ी बहुत उसकी जैसी भी दिखती है, डेटसन 240 जेट जैसी, वो देख सकते हैं। सो क्योंकि मैं ये वैसे भी ये ब्लॉग तो वैसे भी पहले से ही इन कार के ऊपर है नहीं, आपने तो कार देख ही लिया, तो चलिए मैं इन कार्स को यहाँ रख देता हूँ। सो आपको तो याद होगा कि लगभग एक साल ही हो गया है, मैंने एक बहुत ही पुरानी स्केल मॉडल पर रजिस्ट्रेशन का काम शुरू किया था। रजिस्ट्रेशन नहीं, बल्कि एक पुरानी वॉक्सवैगन बीटल, जिसे मैंने बिल्कुल हार्ड बीट और लव बग की तरह लुक दिया था। वो असल में मेरी सबसे पहली ऐसी प्रोजेक्ट थी जिनके ऊपर मैंने वीडियो बनाया था। उससे पहले भी मैंने काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स पे काम किया था, मेरी प्राइवेट प्रोजेक्ट्स, लेकिन वही सबसे पहली प्रोजेक्ट था जिसके ऊपर मैंने एक्चुअली में ब्लॉग्स बनाया था या यूट्यूब में अपलोड किया था। सो आज का ये ब्लॉग भी उसी कार के ऊपर है। जैसे ही मैंने क्रिस्टीन में काम शुरू कर दिया था और मेरी जो दूसरे प्रोजेक्ट थी उनमें काम शुरू कर दिया था, उस कार के बारे में और मैं लगभग पूरी तरह से भूल गया था। और वो कार ऐसे ही काफ़ी समय से मेरे एक शोकेस के अंदर पड़ी हुआ था। मैंने आपको एक एक कुछ महीने पहले जो एक वीडियो अपलोड किया था मेरी कुछ पुराने स्केल मॉडल के ऊपर, उस वीडियो में मैंने आपको कार दिखाया था कि वो एक शोकेस के अंदर था। सो आज आज का ये ब्लॉग उसी कार के ऊपर है। तो चलिए मैं बातें कम, काम आपको काम ज़्यादा करते हैं, तो चलिए मैं आपको कार ही दिखा देता हूँ। तो फिलहाल मेरा तबीयत इतना ठीक नहीं है क्योंकि पहले से ही मेरा एग्ज़ाम जारी है, तो इसलिए आपको शायद मेरी बातों में थोड़ी बहुत शायद डिफरेंसेस ध्यान दे रहा होगा शायद। तो चलिए मैं आपको कार दिखा देता हूँ। तो मेरी कार है टैंटरैन। तो अब आप सोचेंगे कि ये वो कार है नहीं, क्योंकि वो कार हार्बी द लवबग जैसी दिखता था। कलर क्रीम था, हार्बी वाली डिगल्स था, रैगनॉप था, लेकिन ये ऐसा कैसे बन गया? क्योंकि उसकी जो पुरानी पेंट था वो ऑलमोस्ट पूरी तरह से वॉर्न हो गया था, तो इसीलिए मैंने पूरी पेंट को कार से निकाल दिया। देख सकते हैं थोड़ी थोड़ी जगह पर अभी भी वो पर्ल वाइट कलर लगी हुई है। काफ़ी बहुत मुझे बुरा भी लगा था जब मैं इसकी पेंट निकाल रहा था, क्योंकि इसकी जो हार्बी लुक है अब वो पूरी तरह से चला गया है। लेकिन इस कार में आपको हार्बी का लुक रखने का कोई मतलब ही नहीं था, क्योंकि मैंने पहले से ही एक बेटर क्वालिटी की वॉक्सवैगन बीटल हार्बी का लगभग बनाया था, कुछ महीने पहले बनाया था मैंने आपको उसके बाद मैंने आपको वीडियो भी दिखाया था। सो उसके कार उस कार के होने के बाद अब इस कार को हार्बी जैसे रखने का कोई मतलब ही नहीं था, तो इसीलिए मैंने इस कार की जो हार्बी की लुक था पूरी तरह से लुक निकाल दिया। और अभी जो मैं सोच रहा हूँ कि इस कार को पूरी तरह से रिस्टोर करेंगे। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर सब रिफ्लेक्टिंग फिल्म्स लगाई गई है। लेकिन क्यों? क्योंकि बॉडी की जो पेंटिंग है आप देख सकते हैं, पहले मैंने सोचा था शायद ये पेंटिंग मार्क्स है, तो मतलब जो मैंने रीपेंट किया था या फिर कोई ग्लू मार्क्स है, कुछ उस तरह की शायद मुझे लग रहा था। लेकिन फिर मैंने ध्यान दिया कि ये सब जो दाग है ये एक्चुअली में कार की जो ये जो रिफ्लेक्टिंग कोटिंग है, यानी कि जो ओरिजिनल पेंट की जो कोटिंग है, ये ब्लू कलर ओरिजिनल कलर है जो कार की एकदम ओरिजिनल फैक्ट्री कलर है। आप देख सकते हैं कि ये जो कलर है इनकी तो ऊपर जो है जो रिफ्लेक्टिंग कोटिंग होती है
इतनी बार पेंट करने के बाद फिर पेंट को निकालता हूँ मैं। आपको ये बात आप जानते हैं कि मैंने काफ़ी बार इस कार में रिव्यू पेंटिंग की है। पहले तो ये कार ओरिजिनली इसी कलर का था, लेकिन उसके बाद भी मैंने कुछ साल पहले इसमें एक ब्लू कलर किया था जो परफेक्ट नहीं हुआ। उसके बाद रेड कलर किया, वो भी परफेक्ट नहीं हुआ। उसके बाद फिर से रेड कलर किया, वो भी परफेक्ट नहीं हुआ। और फिर मैंने व्हाइट कलर किया, जो भी लास्ट में परफेक्ट नहीं हुआ। और उसके बाद ही मैंने वो पर्ल व्हाइट कलर किया था, जो अभी अभी मैंने कार से निकाल दिया। तो लगभग 5 से बार इसमें रीपेंट हुआ है। तो ये जाहिर सी बात है कि इसके ओरिजिनल पेंट में काफ़ी इफेक्ट आएगा। आप देख सकते हैं ये सब पूरी की पूरी पेंट ही ऑलमोस्ट, मतलब पूरी की पूरी बॉडी ऑलमोस्ट वर्न हो गया है इतनी बार पेंट करने के बाद। लेकिन ये बॉडी थोड़ी मतलब गुड क्वालिटी की है, दैट्स वाई कार के बॉडी शेप में कोई ज़्यादा इफेक्ट नहीं आया है। ये कार स्टिल रिस्टोरेबल है। ये जो विंडशील वगैरह जो कुछ भी था मैंने सब कुछ निकाल दिया है। व्हील्स वगैरह तो मैंने जो इसकी जो विंटेज व्हील्स थी वो मैंने एक दूसरे मॉडल की दी है, बल मैंने चूज़ किया है, तो इसीलिए इसकी अब इस कार में कोई डिफरेंट व्हील्स लगने वाला है। सो फिलहाल तो मेरा प्लान है कि मैं इस कार को एक डिफरेंट, इस बार हार्वी नहीं, इस बार एक डिफरेंट क्लास की वॉक्सवैगन बीटल बनाएंगे, क्योंकि मेरे पास स्टॉक वॉक्सवैगन बीटल तो काफ़ी सारे हैं, यानी कि जो स्टॉक मॉडल वाली कार। आपको तो याद होगा कि काफ़ी मतलब कुछ महीनों से मेरे ऊपर वॉक्सवैगन बीटल की मैनिया आया था, जबकि बस जहाँ पर भी मुझे वॉक्सवैगन बीटल मिलता है मैं उसे खरीद लेता हूँ स्केल मॉडल। तो इसलिए मेरे पास काफ़ी सारे डिफरेंट सब इस क्वालिटी की काफ़ी सारी वॉक्सवैगन बीटल कार है। सो ये जो येलो कलर की, जिसे मैंने कुछ महीने पहले ख़रीदा था, आपको ये याद होगा, तो इसमें भी काफ़ी सारी डिटेलिंग ऑलरेडी किया गया है। तो इस तरह के मेरे पास काफ़ी सारे हैं। दो ग्रीन है, एक रेड कलर की है, और जो वो हार्वी वाला वो तो है ही, और असल में ये वाला तो है ही। तो ऐसे मेरे पास काफ़ी सारे स्टॉक वॉक्सवैगन बीटल है। तो इसलिए इस वाले को थोड़ी मॉडिफाइड लुक देंगे। सो क्योंकि सिर्फ मॉडिफिकेशन ही नहीं, इस कार में कुछ बॉडी शेपिंग की थोड़ी ज़रूरत है, क्योंकि इसकी ये कार पहले से ही इतनी हाई क्वालिटी मॉडल है नहीं। पर बॉडी की क्वालिटी तो थोड़ी अच्छी है, लेकिन जो कार की जो लुक है वो काफ़ी सीपेस्ट मॉडल है। दैट्स वाई इनकी जो मॉडल की जो शेप है काफ़ी बहुत एंगल से कार रॉन्ग हुई है। देख सकते हैं ये वाला हिस्सा, पता नहीं इसे ऐसा उन्होंने क्यों बनाया था, जबकि ये वाला हिस्सा तो ऑलमोस्ट ठीक है, लेकिन ये वाला हिस्सा थोड़ा ज़्यादा काट दिया था। ये वाला हिस्सा तो ठीक है, लेकिन इस तरफ से काट दिया था, ये कुछ प्रॉब्लम है। ये वाली कार जो ऑलमोस्ट एग्जैक्टली वॉक्सवैगन बीटल जैसी दिखती है, लेकिन ये वाली काफ़ी सारे एंगल से रॉन्ग है। आप देख सकते हैं ये वाला हिस्सा जनरली व्हील्स कैसा होना चाहिए, जो व्हील आर्स वाला हिस्सा ज़्यादा ब्लॉक होनी चाहिए, लेकिन ये जो व्हील्स की ये जो साइज़ है इतना ज़्यादा काट दिया है। तो इसलिए इस हिस्से को भी थोड़ा ठीक करना होगा, और इसे कुछ इस तरह की लुक देना होगा। वेल ये वाली और ये वाली दोनों तो डिफरेंट समय की, मतलब डिफरेंट ईयर की मॉडल है। पहले मैंने सोचा था शायद ये 63 की है, लेकिन फिर मैंने इंटरनेट में चेक किया और भी कुछ वैसे गूगल में चेक किया, और उसके बाद मैंने ये वेल मुझे पता चला कि ये वाली 63 की नहीं बल्कि 69 की मॉडल है। 69 और 68 उन समय की वॉक्सवैगन बीटल में बीच का हिस्सा ऐसा आता था, जबकि जो अर्ली 60, 63, 64 और 65 के मॉडल्स था उनमें पीछे का हिस्सा ऐसा आता था। आप देख सकते हैं कि अगर इस तरह से कंपेयर करें तो इससे काफ़ी पता चलता है। ये वाली तो साइज में थोड़ी छोटी है, ये वाली थोड़ी ज़्यादा बड़ा है। तो आप देख सकते हैं कि ये वाला हिस्सा जनरली 63 की मॉडल ऐसी होती है, जबकि ये वाली आप देख सकते हैं इतनी ज़्यादा मोटा है। तो ये डेफिनेटली ये 68 और 69 या उस समय की मॉडल है। तो इसीलिए अब वैसे काफ़ी सारे एंगल से ये कार असल में थोड़ी मिक्स मॉडल है, यानी कि कुछ चीज़ें 60s की, मतलब आई एम सॉरी, लेट लेट 60s की मॉडल से भी लिया गया है, और कुछ चीज़ें मतलब अर्ली 60s की मॉडल से भी लिया गया है। अगर कार को सामने से देखिए तो ये काफ़ी बहुत 63 और 64 की मॉडल जैसी दिखती है, क्योंकि इसमें कार्वियर फेंडर्स और ये ऐसी विंडो डिज़ाइन है जो कि 63 और 64 की मॉडल में आता था। लेकिन पीछे से देखने से ये थोड़ी अर्ली 70s और लेट 60s की मॉडल जैसी दिखती है, 69 और 68 की मॉडल जैसी। तो इसलिए अब क्योंकि ये कार काफ़ी बहुत 68 की मॉडल जैसा ज़्यादा दिखता है, तो इसलिए इस कार को पूरी तरह से 68 और 69 की मॉडल जैसे ही बनाएंगे। सामने की जो फेंडर है, आपको आप तो ये जानते होंगे कि अर्ली 70s की जो मॉडल था उनमें ये फेंडर थोड़ी ज़्यादा थोड़ी इस तरह से उठा आता था, और हेडलाइट भी थोड़ा बाहर की तरफ थोड़ी से निकलता हुआ होता था। 63 और 64 की मॉडल में एकदम फ्लैट आता था ये कुछ इस तरह की। तो इसलिए इस कार को पूरी तरह से एक 70s की मॉडल जैसी लुक देंगे, यानी कि जो 60 या 69 ऑलमोस्ट 70। तो इसकी तो बम्पर्स वगैरह तो सब कुछ मेरे पास है ही। इंटीरियर के बारे में फिलहाल मैंने कुछ नहीं सोचा है, क्योंकि इस कार में टिंटेड विंडोज़ होगा, तो इसीलिए अब और वेल इनमें इंटीरियर डालने की फिलहाल क्या ज़रूरत होगा। तो व्हील्स जो मैंने सोचा है फिलहाल के लिए ये व्हील्स है। तो मेरे पास और भी है, चलिए मैं आपको दिखाई देता हूँ। तो ये सारी व्हील्स, तो ये काफ़ी बहुत मैंने जो क्रिस्टीन में जो व्हील इस्तेमाल किया है आपके पास काफ़ी बहुत उस चीज़ से आइडेंटिकल है। तो ये वो वाली भी वाइट वॉल टायर, आई एम सॉरी ब्लैक वॉल टायर ही था, लेकिन मैंने उन्हें बाद में पेपर कोटिंग करके वाइट वॉल किया था। अब इन वाली व्हील्स को मैं वाइट वॉल करने की तो सोचते रहा हूँ, क्योंकि पहले से ब्लैक वॉल ही ज़्यादा कूल दिख रहा है। लेकिन हाँ, अगर ज़रूरत पड़े तो मैं कर दूँगा। कार के साइज़ के हिसाब से तो व्हील आर्स को थोड़ी छोटा करना होगा। जनरली वॉक्सवैगन बीटल में इतनी बड़ी व्हील आर्स आती नहीं है, तो इसे का कुछ ज़्यादा ही काट दिया गया है। कंपनी ने ऐसा रॉन्ग किया है,
तो इसलिए इस हिस्से को एकदम ठीक करना होगा और इसे कुछ इस तरीके से शेप देना होगा। जनरली वोक्सवैगन बीटल की व्हील आर्ट्स ऐसी होती है, लेकिन ये वाली कुछ ज़्यादा ही काट दिया है। तो अभी पेंटिंग के बारे में मैंने ज़्यादा कुछ नहीं सोचा है कि इसे कैसी कलर करेंगे कि इसे कैसी कलर करना ज़्यादा ठीक होगा। फिलहाल की तो मैंने सोचा नहीं है, लेकिन मैं बाद में कोई इंटरनेट में और गूगल में चेक कर लूँगा कि कौन सी कलर ज़्यादा कूल दिखेगा। फिलहाल मेरे दिमाग में एक कलर है जो है लाइट ब्लू। मैंने जो पोर्शन 911 में जो कलर इस्तेमाल किया था, कुछ इस तरह की लाइट ब्लू जैसी कलर भी मैं फिलहाल के लिए सोच रहा हूँ। लेकिन हो सकता है कि मैं फिर आने वाले फ्यूचर में अपनी प्लान चेंज कर दूँ और कार में कोई डिफरेंट कलर कर दूँ। तो चलेगा अभी के लिए इतना ही, क्योंकि ये वीडियो पहले से लंबा हो गया है और मेरे पास इतना लंबा वीडियो बनाने का वक्त भी नहीं है। तो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको दिखाऊंगा कि इस कार में और कितना तक काम शुरू हुआ, कितना तक काम कंप्लीट हुआ और मेरे दूसरे प्रोजेक्ट के साथ क्या किया। और अगर आपको ये वीडियो सच में पसंद आया देन डोंट फॉरगेट टू लाइक, कमेंट एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल एंड थैंक यू वेरी मच फॉर वाचिंग माय वीडियो। थैंक यू वेरी मच। और हाँ, हो सकता है कि आने वाले और 2-3 दिन तक वीडियो शायद ना आए, क्योंकि मेरा एग्ज़ाम ऑलरेडी जारी है। एग्ज़ाम की वजह से पढ़ाई करना ही पड़ रहा है, तो इसलिए इन दिनों वीडियोस मतलब काफ़ी रुक रुक कर आ रहा है। पहले तो हर दिन वीडियोस आता ही था, लेकिन अब मेरे एग्ज़ाम की वजह से आज अगर वीडियो आया तो और 2-3 दिन तक वीडियो रुक जाता है, उसके बाद ही वीडियो आता है। तो इसीलिए उसके लिए उसमें थोड़ा बुरा मत मानिएगा, क्योंकि फ़िलहाल ये सब हो ही रहा है क्योंकि मेरा एग्ज़ाम जारी है और एग्ज़ाम की वजह से पढ़ाई करना पड़ रहा है। तो अगले अप्रैल के बाद, 23 अप्रैल के बाद तो मेरी चैनल पूरी तरह से कंटिन्यू हो जाएगा, यानी कि पहले जैसे डेली वीडियो आता था उसके बाद वैसा ही हो जाएगा। लेकिन फ़िलहाल के लिए अब 23 अप्रैल तक तो ये सब ऐसे ही चलता रहेगा। तो चलिए गाइस, टेक केयर एंड गुड बाय एंड थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो। Thank you very much.